तो देख सकते हैं यहाँ से हमारे साथ राहुल, नगीना, अंकित अग्रवाल और हमारे बड़े भैया। हम लोग को 25,000 में पड़ा है। 3 लाख 3 लाख में। देखिए ये शॉप है नेहरू प्लेस। अगर आप आते हैं, हाँ अंकित, अगर आप आते हैं और हमारा नाम बता देते हैं यहाँ पर शायद फ्री में कुछ मिल जाए। तो आप आइएगा तो जरूर हमारा नाम बताइएगा। गेमिंग अंकित एक सेल्फी लो। देखिए हम लोग ले चुके हैं पीसी जो मेरा भाई 20,000 का पड़ा है, i5 जनरेशन। और हमारा जब कह रहे 3 लाख का है जो कि 3 लाख का पड़ा है। फिर से वीडियो बना दोस्तों। तो हम लोग पीसी ले चुके हैं जो कि कितने का भाई बताएंगे। 3 लाख का 3 लाख का पीसी और 50,000 का कीबोर्ड है। 50,000 का कीबोर्ड है और बहुत अच्छा मिल रहा है यहाँ पर प्राइस। 3.5 लाख में सब कुछ फाइनल हो चुका है। बहुत ही अच्छा प्राइस है। नहीं तो दूसरे यहाँ दूसरे यहाँ पूछे तो वहाँ पर 1 लाख में ही मिल रहा था, लेकिन आज 3 लाख में मिला। कितना अच्छा प्राइस है। तो दोस्तों हम लोग चलते हैं अब घर। देखिए ये कौन सा है, इसको एक दिन लूटेंगे जरूर। अभी लूटने वाले नहीं है, अभी फिलहाल हम लोग ज्यादा वो हो चुके हैं, ज्यादा भारी हो चुकी है। तो हम लोग चलते हैं घर। इसको कभी लूटेंगे। और ये रहा नेहरू प्लेस। अगर आप लोगों को भी कार खरीदनी पड़ेगी चाहिए तो आप लोग यहाँ पर आकर ले सकते हैं। नेहरू प्लेस दिल्ली में है। तो हमारी कार किधर गई? कार, हाँ। तो दोस्तों ये देखिए ये हमारी रही कार और हम लोग इसमें बैठते हैं। आगे बाद में घर पे दिखाएंगे। तब तक के लिए बाय बाय। अब घर पर दिखाएंगे गेम खेलकर कैसा चलता है और कैसा वो वर्क करता है। तब तक के लिए बाय बाय। फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। हेलो दोस्तों, देख सकते हैं RGB कीबोर्ड और माउस है। तो आज इसका अनबॉक्सिंग करने वाले हैं। तो देखिए कैसा हमारा रहा, इसमें कीबोर्ड कैसा है और माउस कैसा है। तो ये हम लोग ओपन किए। ये देखो लेटेस्ट मॉडल, वाह क्या कीबोर्ड है। ये देखो, इसको हटाते हैं। ये देखो भाई, वाह देखो कितना मोटा है और इसकी की कितनी सॉफ्ट है। देखें तो वाह क्या प्रेस हो रहा है। अभी जलाकर भी इसको दिखाएंगे। फिलहाल के लिए इसको माउस को देखते हैं। ये रहा हमारा माउस, देख सकते हैं कितना सा प्यारा सा है माउस। इसमें पता नहीं कितने बटन है। ये साला किधर बटन है, कौन दाब दिए हैं? उल्टा माउस तो पकड़ रखा तुमने यार, दब कहाँ रहा है बटन? ये तो है। ए साला हम ये दब रहा है। ये भी बटन है, वो बूथ के बढ़ाने के लिए होता है। तो देख सकते हैं दोस्तों इसमें यहाँ पर भी बटन है गेम खेलने के लिए। हम आज इसमें आपको फ्री फायर खेल कर दिखाएंगे। देखेंगे फ्री फायर चल जाएगी इसमें। PUBG भी खेलेंगे। आप वीडियो पर बने रहिए। ये तो खत्म हुआ वीडियो। तो ये रहा हमारा मॉनिटर जो कि 50,000 का हुआ है। अरे सॉरी गाइज। तो ये रहा हम लोग का CPU जो कि नेहरू प्लेस यानी दिल्ली से बिल्ड करवा कर लाए हैं। बहुत ही महंगा है और बहुत ही अच्छा है। RGB फैन सब कुछ है, एकदम मस्त सा है। देखेंगे तो आप भी चले आएंगे पैकिंग करवाने। देखो क्या पैकिंग किया हुआ है भाई। पैकिंग डबल में किया हुआ है ताकि CPU को कोई प्रॉब्लम ना हो, क्योंकि ये ग्लास का है CPU। देखिए निकल भी नहीं रहा है, ऐसा पैकिंग किया है। डबल पैकिंग है भाई, मानते हैं। गजब भाई। 2 डिब्बा भी मिल गया हम लोग को और इसके अंदर देखते हैं CPU निकल रहा है। अब ऐसे नहीं निकलेगा। CPU को उल्टा करो, CPU को उल्टा करके इसको ऊपर कर देना। तो गाइस देख सकते हैं। अब इसको ऊपर करो। ये देखो जादू। ओ एक है तो डिब्बा है। ये देखो जादू। अब देखेंगे जादू। ये रहा हमारा CPU। ये चला इस तरह करो। तो ये रहा हमारा CPU। या
देख सकते हैं हमारा सीपीयू ये रहा हमारा सीपीयू, जिसको चला कर अभी दिखाते हैं। चला केबल का चलाओ इसको। तो दोस्तों देख सकते हैं हमारा सीपीयू रहा, जो कि RGB है। ये देखिए हमारा कीबोर्ड ऐसा कुछ जलता है, और ये हमारा माउस। तो भैया कलर बदलने वाला है, रिमोट वाला थोड़ा बदल कर दिखाइयो। ये देखिए ये रिमोट रहा, और ये प्रेस ये देखो भाई, थोड़ा रुक जाओ, थोड़ा लाल थोड़ा जलाओ, रेड। ये देखो भाई लाल, और थोड़ा जलाइयो। ये मस्त है। नहीं ये पब्लिक को पसंद नहीं, कुछ और जलाइयो। तो दोस्तों देख सकते हैं अब हम लोग वीडियो कर रहे हैं यहीं पर बंद। थोड़ा इसका स्पीड देखो, थोड़ा कलर चेंज। ये देखो दोस्तों क्या लुक है, क्या प्यारा सा लुक है। तो करो स्पीड, इसमें नहीं। ये देखिए प्यारा सा लुक। अभी LED लगाना है हम लोग को, HDMI पोर्ट लेना है, भूल गए थे तो हम लोग जा रहे हैं HDMI पोर्ट लाने। तब तक के लिए बाय बाय।